तो ये देख लो इस डोरा केक को। और इसको आपने मतलब डोरेमोन में देखा होगा, काफ़ी बड़ा बड़ा साइज का आता है, लेकिन ये काफ़ी छोटा दिख रहा है। और इसके अंदर हे फूडीज, वेलकम बैक टू माय चैनल। और अभी मैं जस्ट आया आई स्टोर से, और मैं गया था अपने लिए लेने के लिए आईफोन 11। और बस प्रॉब्लम क्या हो गया कि जो मुझे कलर चाहिए था वो मेरे को अवेलेबल नहीं मिला, तो उन्होंने कहा कि वो कल तक अवेलेबल करवा देंगे। तो मैं कल जाऊंगा लेने के लिए अब। और वैसे बताओ, आप लोग कमेंट करके मेरे को ज़रूर बताना कि आप लोगों को अगर आईफोन 11 में से कोई एक कलर पिक करने बोला जाए तो आप क्या करोगे, और मैं क्या कलर पिक किया हूँ वो मैं आप लोगों को कल या परसों वाले वीडियो में बता ही दूंगा जब आ जाएगा मेरे पास। तो आप लोग कमेंट करके जरूर बताना मेरे को। और ऐसे मैं बता दूं, जब मैं दिल्ली गया था उससे पहले, मतलब दिल्ली दिल्ली जाने से पहले मेरे को टोक्यो ट्रेड वालों ने मेल करा था। मैं ऐसे कॉल वाला साइन क्यों दिखा रहा हूँ पता नहीं। मेल करा था और उन्होंने कहा कि आपकी वीडियो मेरे को काफ़ी पसंद आती है, मतलब उनके टीम को काफ़ी पसंद आती है। और वो लोग अपना कुछ एक प्रीमियम बॉक्स मेरे को भेजना चाहते हैं कि मैं अपने चैनल पे अपने ऑडियंस को उस बॉक्स को दिखाऊं और बताऊं कि उसमें क्या क्या है। तो मैंने बोला कि हाँ ज़रूर भेजिए मेरे को, मैं तो एक्साइटेड हूँ दिखाने के लिए। तो उसके ठीक 20-28 डेज बाद ये जो बॉक्स है फाइनली मेरे पास आ चुका है। तो अब मैं आप लोग को दिखाऊंगा इसके अंदर क्या क्या है, और इनमें से सारे को तो नहीं, कुछ चीज़ों को मैं टेस्ट करूंगा और बाकी सारे को मैं अपने भांजे भांजी को दे दूंगा, क्योंकि अभी दिवाली का टाइम है और वो भी काफ़ी खुश हो जाएंगे ये सब चॉकलेट को देख के। तो चलो फटाफट मैं दिखाता हूँ इसके अंदर है क्या। तो फटाफट कर दो इस वीडियो को लाइक। और ये देखो इंडियन कस्टम का कमाल, फाड़ फूड़ के देखा गया है कि अंदर क्या क्या था। खैर कोई नहीं। तो ये रहा मेरा टोक्यो ट्रेड प्रीमियम बॉक्स। और अगर आपको ये बॉक्स अच्छा लगे और आप अपने लिए ऑर्डर करना चाहते हो तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप लोग वहाँ से जाके ऑर्डर कर सकते हो, आपके घर तक आ जाएगा ये। तो अब करते हैं इस बॉक्स को अनबॉक्स। तो ये देख लो, ये रहा जापान का कुछ फेमस कैंडीज एंड चिप्स। और अगर आपको ये बॉक्स फ्री में चाहिए तो आप अपने किसी 3 फ्रेंड को इन्वाइट करो, अगर वो ले लेते हैं तो आपको एक बॉक्स फ्री में मिल जाएगा। तो अब दिखाते हैं इस टोक्यो ट्रेड बॉक्स में क्या क्या है। तो सबसे पहले तो एक बुक है यहाँ पे, एंड इसमें सारे कैंडीज एंड चिप्स के बारे में बताया गया है कि इसमें क्या क्या फ्लेवर यूज़ किया गया है वगैरह वगैरह, और भी काफ़ी कुछ है इसमें। खैर अब इसको रखते हैं साइड में, अब एक एक करके इन सबको निकालते हैं। तो सबसे पहले मुझे यहाँ पे दिख रहा है एक असुगी लग्जरी पोटैटो सी चिप्स, जो कि होकाइडो का है। एंड ये है कॉर्न पोटेज स्नैक्स, एंड ये भी होकाइडो का है, मतलब होकाइडो का काफ़ी कुछ है यहाँ पे। एंड ये है पोटैटो स्नैक्स कॉर्न पोटेज, और ये भी होकाइडो का है। एंड इसके बाद है ये कॉन्स्टलेशन चॉकलेट कुकीज़, और ये सैतामा का है, सैतामा शायद जापान का कोई शहर है। और उसके बाद है ये चॉकलेट पाई, और ये भी सैतामा का है। सही है। एंड ये है मोची चोको, और ये यामानाशी का है। एंड इसके बाद ये टाकोयाकी उमाइबो है, जो कि ओसाका से है। ये सही है। एंड ये है किविडांगो, और ये है ओकेयामा से। ये थोड़ा कमाल का लग रहा है। और ये है ब्राउन शुगर बार, और ये है ओकिनावा से, मतलब काफ़ी डिफिकल्ट नेम है वैसे। इसके बाद है ये पोरिकी ब्राउन शुगर फ्लेवर, और ये भी ओकिनावा से ही है। ये कुछ अनपनमैन एप्पल गुमीस है, जो कि अमोरी से है, मतलब जापान के शहर के नाम भी काफ़ी डिफिकल्ट है। एंड ये है ग्रीन एप्पल्स इन बैग, ये भी अमोरी से ही है। एंड इसके बाद है ये डोकी डोकी फिशिंग डाई किट, जो कि सीजुवाका से है। एंड अब मुझे कुछ कमाल का एक चीज़ दिखा है। तो ये है चॉकलेट डोरियाकी टोक्यो से, और ये जो है डोरेमोन में आपने काफ़ी देखा होगा। एंड ये काफ़ी बड़ा सा पैकेट है। तो ये है होजीचा किटकैट्स, जो कि क्योटो से है। ये भी वैसे काफ़ी बड़ा सा बॉक्स है। और ये है माचा सैंडविच कुकीज़, ये भी क्योटो से ही है। एंड लास्टली ये है एप्पल कोको कोला, जो कि आमोरी से है। तो ये सारे थे जापान के फेमस स्नैक्स। तो ये जापान के कुछ अलग अलग शहरों से ये आया है, वहाँ का फेमस कैंडीज एंड स्नैक्स। और सबसे अच्छा बात है, इस बुक में सब कुछ दिया हुआ है कि क्या क्या फ्लेवर है इन सब में। तो अब टाइम है इनमें से कुछ को टेस्ट करने का। और जैसा कि आपको ही पता है कि मैं उतना भी कैंडी एंड चिप्स लवर तो हूँ नहीं, तो मैं इनमें से कुछ को सिलेक्ट करूँगा और उसे मैं टेस्ट करके बताऊँगा कि मैं मुझे फर्स्ट टाइम जैपनीज़ कैंडी या फिर चिप्स कैसा लगा। और इस कोल्ड ड्रिंक को भी मैं ट्राई करने वाला हूँ। तो काफ़ी एक्साइटेड हूँ मैं इसे ट्राई करने के लिए। और आप लोग हो कि नहीं, कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना। और आपको अभी तक दिखने में सबसे अच्छा कौन सा लगा वैसे यार, जिसमें भी वो जैपनीज में लिखा रहता है ना, वो देखकर ही मतलब काफ़ी मतलब एक्साइटमेंट हो जाता है। खैर अब मैं फटाफट इनमें से पहले तो कुछ चीज़ों को सिलेक्ट कर लेता हूँ जिसको मैं टेस्ट करने वाला हूँ।
तो फाइनली मैंने सेलेक्ट कर लिया है कि मुझे इनमें से क्या क्या मेरे को टेस्ट करना है। और ये बुक का हेल्प लेना पड़ा क्योंकि ऑब्वियसली जापानीज में लिखा हुआ है सब कुछ। और इनमें से मैं जो सबसे पहले चीज़ जो टेस्ट करूँगा वो ये है, जो कि है चॉकलेट डोरा याकी। और ये कुछ डोरा केक जैसा लग रहा है। और अगर आप डोरेमोन देखते होगे तो आपको ही पता होगा कि मैं किसकी बात कर रहा हूँ। तो हाँ, ये वही है जो डोरेमोन खाने के लिए बेताब रहता है। डोरा केक है इसमें। तो यार मतलब काफ़ी एक्साइटमेंट हो रहा है इन सब चीज़ों को टेस्ट करने का। तो सबसे पहले मैं इसे टेस्ट करूँगा। और ये है चॉकलेट पाई। इसे मैं टेस्ट करूँगा, वहाँ का कुछ तो चॉकलेट है ये। एंड इस किटकैट को, जो कि है इसका नाम होजीचा होजीचा किटकैट्स। तो खैर इसको भी टेस्ट करूँगा मैं। और उसके बाद मैं टेस्ट करूँगा इस चिप्स को, जिसका नाम काफ़ी टफ है और दिखने में काफ़ी प्लेन सा लग रहा है। लेकिन इसका नाम है अत्सुगी लग्जरी पोटैटो सी उर्चिन फ्लेवर होकाइडो। अच्छा, ये होकाइडो का है ये चिप्स। जापान होकाइडो, सही है। और उसके बाद, सॉरी कैमरा हिला दिया मैंने। और उसके बाद मैं टेस्ट करने वाला हूँ इस एप्पल कोको कोला को। जापान का कोको कोला है भाई, तो टेस्ट करके देखना ही पड़ेगा वहाँ का कोको कोला कैसा है। और उसके बाद मैं टेस्ट करूँगा इस माचा सैंडविच कुकीज़ को, जो कि क्योटो क्योटो का है। तो अब करता हूँ इस चॉकलेट डोरियाकी को टेस्ट, और जिसको आप डोरा केक भी बोल सकते हो। अच्छा, तो ये देख लो इस डोरा केक को। और इसको आपने मतलब डोरेमोन में देखा होगा, काफ़ी बड़ा बड़ा साइज का आता है। लेकिन ये काफ़ी छोटा दिख रहा है और इसके अंदर कुछ तो फीलिंग है शायद। चॉकलेट की फीलिंग है मे बी। चॉकलेट है। हम्म चॉकलेट है। खैर टेस्ट करता हूँ मैं फर्स्ट टाइम इसे। हम्म तो इसका जो टेस्ट है एक मफिन केक जैसा आ रहा है, और अंदर में ये जो चॉकलेट का जो फीलिंग है ना, उससे काफ़ी चॉकलेटी लग रहा है। ठीक है, ऐसा टेस्ट आपको यहाँ भी मिलेगा, ऐसा कुछ डिफरेंट नहीं है। सही है। अब टेस्ट करता हूँ इस चॉकलेट पाई को और बताता हूँ कि इसका टेस्ट कैसा है। तो ये मैं फर्स्ट टाइम जापान का चॉकलेट पाई मैं टेस्ट करने वाला हूँ। और ये देखो ऑलरेडी टूट गया है अंदर, ये ऑब्वियसली काफ़ी दूर से आया है। वैसे साइज़ इसका थोड़ा बड़ा है, ये देख लो, ये साइज़ है इसका। ये थोड़ा टूट गया है। ये रहा इनका चॉकलेट पाई, और टेस्ट करते हैं इसे। ऊपर वाला पार्ट काफ़ी क्रंची है और अंदर में वही सेम चॉकलेट का स्टफिंग है। ये अच्छा लग रहा है कॉम्बिनेशन, की थोड़ा अलग डिफरेंट टेस्ट भी है। और हल्का हल्का नमकीन फ्लेवर भी आ रहा है, मतलब अच्छा मिक्सचर लगा यार ये चॉकलेट पाई का। ये कमाल का लगा मेरे को। तो कुछ ज़्यादा ही मीठा मीठा मैंने खा लिया, तो अब टाइम है इस चिप्स को टेस्ट करने का। और वापस से मैं इसका नाम बता देता हूँ आप लोगों को। ये कुछ अत्सुगी लग्जरी पोटैटो सी अर्चिन फ्लेवर चिप्स है जो भी है। और ये होकाइडो का चिप्स है। तो चलो इस होकाइडो के चिप्स को टेस्ट करते हैं। मतलब वही जापान के चिप्स को फर्स्ट टाइम, सब कुछ फर्स्ट टाइम ही होने वाला है इस बॉक्स में। खैर इस चिप्स को टेस्ट करते बताते हैं कैसा है ये चिप्स। तो ये रहा इनका चिप्स। आप में से काफ़ी लोगों ने अंकल चिप्स खाया होगा, अगर खाया है तो कमेंट करके मेरे को बताओ खाया है कि नहीं खाया है। बिल्कुल कुछ हद तक वैसा ही टेस्ट आ रहा है। अगर मैं इसके जिसमें से ये स्मेल आ रहा है, अगर उसको हटा दिया जाए तो बिल्कुल अंकल चिप्स जैसा है। और ये थोड़ा मोटा है, अंकल चिप्स तो थोड़ा पतला पतला होता था, और ये थोड़ा मोटा है ये चिप्स। अदरवाइज फ्लेवर फ्लेवर के नाम पे सॉल्टी सॉल्टी फ्लेवर आ रहा है, उतना कुछ डिफरेंस कुछ है नहीं। वो सी फूड वाला इसमें से स्मेल आ रहा है, लेकिन वो टेस्ट नहीं आ रहा है वैसा, बस नॉर्मल चिप्स जैसा ही टेस्ट है इसका। तो ये भी मैं बोलूँगा ओके ही है। और अब मैं ट्राई करता हूँ वहाँ के इस एप्पल कोको कोला को, और बताता हूँ कि वहाँ का कोको कोला कैसा है। बट ये ठंडा नहीं है, पता नहीं इसको ठंडा ही ट्राई करना है क्या। फिर भी मैं एक टेस्ट तो अंदाज़ा लग ही जाएगा, उसके बाद मैं इसको ठंडा कर लूँगा जो भी बाद में। अभी बस थोड़ा सा टेस्ट करने के लिए मैं एक बार पी के दिखाता हूँ कैसा है ये एपी फीस जैसा लग रहा है ये। खैर टेस्ट करते हैं। मतलब वो कोको कोला एंड एपी फीस का मतलब दोनों का कॉम्बिनेशन है, ठंडा पीता तो ज़्यादा अच्छा लगेगा ये।
और वैसे अच्छा कॉम्बिनेशन लग रहा है, लेकिन थोड़ा और ठंडा होना चाहिए था तो ज़्यादा मज़ा आता है अभी। और अब मैं टेस्ट करता हूँ इस, वेट इसका नाम भूल गया, इस कहाँ गया इसका नाम, माचा सैंडविच कुकीज़ को। तो इस कुकीज़ को मैं टेस्ट करता हूँ। और ये काफ़ी मतलब अगरबत्ती जैसे बॉक्स में एक है। अच्छा, अंदर में काफ़ी अच्छा पैकेजिंग है। तो इसको मैं थोड़ा ही फाड़ूंगा क्योंकि पूरा मेरे को बर्बाद नहीं करना है। अच्छा अच्छा, वो जो हम लोग का ब्रिटानिया केक आता है ना, बिल्कुल वैसे ही ये आया हुआ है। ये देखो। तो इसमें से मैं अभी बस एक ही निकालूंगा इसे। इसको मैं बाकी को इधर रखता हूँ। और अंदर में मैं दिखाऊं तो ये कुछ है, ग्रीन ग्रीन टाइप का क्रीम है। देखते हैं क्रीम कैसा है। कुछ तो मतलब अजीब सा एक इसका क्रीम वाला फ्लेवर आ रहा है, हल्का सा मिंट जैसा भी लग रहा है। और खैर कोई नहीं, इसको टेस्ट करते हुए। ऊपर का जो कुकीज़ है वो नॉर्मल कुकीज़ जैसा ही है, लेकिन अंदर वाला जो ये क्रीम दिया हुआ है ना, जिस मतलब वो थोड़ा सा अजीब सा है। तो ये मेरे को बिल्कुल भी पसंद नहीं आया। और क्या बच गया, अच्छा हाँ, लास्ट ये बच गया एक किटकैट। वैसे अभी बहुत कुछ है, लेकिन सारे को यार मैं तो नहीं टेस्ट कर पाऊंगा, इतना मेरे मीठा का बिल्कुल भी शौकीन नहीं हूँ। इसको टेस्ट करते हैं, देखते हैं ये कुकीज़ कैसा है। तो अंदर में ढेर सारे यहाँ पे किटकैट चॉकलेट है, ढेर सारे ऐसे छोटे छोटे काफ़ी सारे हैं। काश मैं आप सब में से एक एक लोगों को दे पाता, जितने लोगों के पास मैं पहुंच पाता। तो इसको मैं काम करूंगा, अपने बैग में ही रखूंगा अभी इन सारे को। और कोई भी मेरे को, मेरा सब्सक्राइबर अगर रोड पे मिलता है या फिर कहीं भी मुझे मिलता है, तो मैं उनको इनमें से एक दे दूंगा। खैर अब मैं इस किटकैट को टेस्ट करता हूँ, बताता हूँ कि मुझे कैसा लगा इनका किटकैट। और पैकेट तो काफ़ी छोटा सा प्यारा सा चुटकू सा है। अच्छा अच्छा, कुछ कलर भी इसका अलग है। ये कुछ वाइट टाइप का किटकैट है, ये देखो। एक सेकेंड, किटकैट है। तो खैर इसको मैं अब टेस्ट करता हूँ। हम्म। तो हम लोग जो इंडिया में जो किटकैट खाते हैं उसके ऊपर जो लेयर होता है ये चॉकलेट का होता है, तो हम लोग को चॉकलेटी वाला और साथ में अंदर में वो क्रंचीनेस आता है। लेकिन इसका सीन थोड़ा अलग है। इसके ऊपर जो ये लेयर आप देख रहे हो ना, ये इसमें मतलब इसके चॉकलेट में मैं बोलूँगा वाइट चॉकलेट है, और साथ में वो टी वाला फ्लेवर आ रहा है, चापत्ती वाला फ्लेवर, ग्रीन टी वाला फ्लेवर आ रहा है इसमें से। कॉम्बिनेशन काफ़ी वियर्ड है, लेकिन एक बार ट्राई करना बनता है। ऑब्वियसली जापान का है, जापान के नाम पे कुछ भी चलेगा। तो खैर मेरे से इतना ही भाई, वैसे भी मैं उतना मीठा खाता नहीं हूँ। तो ओवरऑल तो मेरे को ये जो बॉक्स है, मेरे को जहाँ तक लगता है ये बच्चों को काफ़ी पसंद आने वाला है। और आपने भी देखा काफ़ी कुछ है, वेट में दिखाता हूँ। तो अभी भी देख सकते हो इसमें काफ़ी कुछ है। अब इन सबको मैं तो टेस्ट करने वाला नहीं हूँ, ये मेरे भांजे भांजी खा लेंगे सारे। और अगर आपको इस प्रीमियम बॉक्स को ऑर्डर करना है तो मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा, आप लोग मेरे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाके इस बॉक्स को आप लोग अपने घर पे ऑर्डर कर सकते हो। और मैं बता रहा हूँ ना, बच्चों को काफ़ी पसंद आने वाला है ये। अगर आप बच्चों को गिफ्ट दोगे या फिर कोई स्पेशल ओकेशन लाइक क्रिसमस वगैरह में दोगे ना, तो उनको तो बहुत काफ़ी खुशी होगा। और वैसे भी ये जो जैपनीज़ ये सब जो ब्रांडिंग वगैरह होता है ना, ये जैपनीज़ लैंग्वेज, ये सब काफ़ी एक्साइटमेंट आता है। वो पुराने दिन याद आ जाते हैं, खासकर मेरे को। वो डोरेमोन, सिंचैन, कोचिका में क्या क्या मैं देखता था उस समय। तो ये बहुत सही चीज़ है, आप गिफ्ट के तौर पे इसको दे सकते हो। अदरवाइज मेरे को तो बहुत बढ़िया ही लगा। तो बस अब मैं वीडियो को करता हूँ यहीं पे एंड। अगर ये वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को कर देना फटाफट लाइक। और अभी तक इस फैमिली से नहीं जुड़े हो तो ये जो नीचे रेड कलर का सब्सक्राइब बटन दिख रहा है, इसको क्लिक करके इस फैमिली से जुड़ जाओ। और अभी तक मेरे को इंस्टाग्राम में नहीं फॉलो करे हो तो फटाफट कर लो मेरे को इंस्टाग्राम में फॉलो। तो बस मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।